दोस्तों, इस लड़की ने आईफोन क्यों नहीं चुना? इस गेम में लड़के ने दो चीज़ें रखी, एक तरफ आईफोन का डिब्बा और दूसरी तरफ एक टोकरी। पहली लड़की ने बिना सोचे समझे आईफोन का डिब्बा चुना, लेकिन जैसे ही डिब्बा खुला उसमें आईफोन नहीं था। ये देखकर सब लोग उस पर हंसने लगे। फिर दूसरी लड़की आई, उसने भी आईफोन वाला डिब्बा चुना और इस बार किस्मत ने साथ दिया, डिब्बे के अंदर सच में आईफोन था। अब तीसरी लड़की की बारी आई, उसने भी आईफोन का डिब्बा ही चुना, लेकिन इस बार अंदर निकली सिर्फ आइसक्रीम। आखिर में एक छोटी लड़की आई, उसने आईफोन को छोड़कर टोकरी चुनी और जब टोकरी खुली तो उसमें निकले ढेर सारे पैसे। अब बताइए, क्या आपको भी ये गेम पसंद आया? कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताना।